कौन लोग नमाज नहीं पढ़ते? तो एक ने जवाब दिया कि जो लोग मर जाते हैं वो नमाज नहीं पढ़ते। किसी ने कहा जिनको नमाज नहीं आती वो नहीं पढ़ते। और एक शागिर्द ने खड़े होकर कहा कि जो लोग मुसलमान नहीं हैं वो नमाज नहीं पढ़ते। और एक ने कहा जो अल्लाह से नहीं डरते वो नमाज नहीं पढ़ते। उस शख्स ने कहा कि मैं सोच में चला गया कि मैं इसमें से कौन हूँ। क्या मैं मर गया हूँ? क्या मुझे नमाज नहीं आती? क्या मैं अल्लाह से नहीं डरता? क्या मैं काफिर हूँ? नहीं, मैं तो इनमें से कोई भी नहीं हूँ। तो फिर मैं नमाज क्यों नहीं पढ़ता? वो शख्स अपने आप से सवाल करने लगा कि अगर मेरी कब्र में पहली रात मुझसे सवाल किया गया कि तुम जिंदा थे, तुम नमाज भी आती थी, तुम अल्लाह से भी डरते थे, तो बताओ फिर तुम नमाज क्यों नहीं पढ़ते थे? तो मैं वहाँ क्या जवाब दूंगा? अब मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता बाकी बचा है कि आज से ही मैं नमाज ना छोड़ूं और